दोस्तों, अभी आप अपने घर में बैठे होंगे या फिर कहीं बाहर होंगे। अगर वहाँ पे आप चिल्लाते हैं तो आपको बहुत से लोग सुन लेंगे, राइट? बट मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप पृथ्वी के बाहर स्पेस में चिल्लाते हैं तो आपको कोई भी नहीं सुनने वाला। यहाँ तक कि कोई बड़ा धमाका भी हो जाता है तो किसी के कानों में नहीं पता चलेगा। अब ऐसा क्यों? तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो वॉइस होती है, जो आवाज़ होती है, जो साउंड होता है, वो एक मीडियम के थ्रू ट्रैवल करता है, राइट? जो कि यहाँ पे है मॉलिक्यूल्स के थ्रू वाइब्रेट होकर के वो हमारे कानों तक पहुँचता है। पर स्पेस में कोई मॉलिक्यूल्स है ही नहीं, जिस वजह से उसे वैक्यूम स्पेस कहा गया। इसीलिए वहाँ पे कोई भी साउंड ट्रैवल कर ही नहीं सकता है, जिस वजह से हमें सुनाई देगा ही नहीं। यहाँ तक कि आप अगर स्पेस में हैं तो भी आपको नहीं सुनाई देगा। क्या आपको इस जानकारी के बारे में पहले मालूम था? अगर नहीं तो लाइक कर दो और सब्सक्राइब करके ज़रूर